गाइस, आज की इस वीडियो में हम लोग सबसे छोटे से लेकर सबसे बड़े सुतली बम तक सारा स्टॉक ले आए हैं और आज इस वीडियो में हम आपकी टेस्टिंग करेंगे। आप लोग वीडियो में बने रहिएगा। इससे छोटे से स्टार्ट करते हैं। फिर उसके बाद आते हैं ग्रीन वाले सुतली बम पे। हैं थोड़े बड़े साइज के सुतली बॉम्ब्स पे। ये है किंग कॉन्ग 007। फिर आता है डिजिटल बॉम्ब। गाइस देखिए इस बॉम्ब को। लास्ट मेगा बॉम्ब।